ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن أبي هريرة عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال عزني وأوجز فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كنت في صلاتك فصلي صلاة مودع ولا تكلم بكلام تعذر منه غدا وأجمع الأياس مما في أيدي الناس رواه مسند أحمد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے بھائیو پردہ نشین میری محترمہ مائیں اور بہنیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تین نصیحتیں صحابی نے پوچھا تھا یا رسول اللہ کوئی مختصر نصیحت فرما دیجیے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین نصیحتیں فرمائی اس میں سے پہلی نصیحت آپ نے سن لی کہ تمہاری نماز اس طرح پڑھو گویا کہ یہ آخری نماز ہے زندگی کی دوسرا جملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری نصیحت ولا تکلم بکلام ایسی بات اپنی زبان سے نہ نکالو کہ بعد میں تمہیں معافی مانگنا پڑے اپنی زبان سے ایسی بات نہ نکالو کہ پھر بعد میں پچھتانا پڑے دنیا میں بھی یا آخرت میں بھی یعنی زبان کی حفاظت کرو اس زبان سے ہم بہت کچھ اپنا نقصان کرتے ہیں اس لیے کہا جاتا ہے بولنے سے پہلے سوچ لیا کرو کہ میں کیا کہہ رہا ہوں وہ کہاوت ہے پہلے تولو پھر بولو اپنی زندگی کا اصول بنا لو پہلے تولو پھر بولو اپنی زندگی کا اصول بنا لو شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب بات زبان سے نکل گئی پھر دوبارہ اس کو واپس لوٹا نہیں سکتے جیسے تیر گولی کمان سے بندوق سے نکل گئی پھر دوبارہ اس کو نہیں لا سکتے اسی طرح زبان سے جو بات نکل گئی وہ دوبارہ اس کو واپس لا نہیں سکتے ہیں امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے بڑی اچھی بات کہی کہ انسان کا جو بھی کلام ہوگا وہ چار حالتوں سے خالی نہیں ہوگا ضرور اس میں کوئی نہ کوئی ایک ریزن ہوگی نمبر ایک ایسی بات زبان سے نکال دی جو نقصان ہی نقصان ہے اس کا کوئی فائدہ نہ دنیا میں نہ آخرت میں اس سے تو بہت احتراز کرنا چاہیے جی انسان کو دنیا میں بھی نقصان پہنچائے اور قبر میں بھی اور آخرت میں بھی اس سے تو بالکل بچو یہ خاص آج کی ٹاپک ہے ہمارے لیے کہ ہم جہاں بیٹھ جاتے ہیں تو زبان کی حفاظت نہیں کرتے نمبر دو جس بات میں نہ فائدہ ہو نہ دنیا کا نہ آخرت کا یہ بھی بربادی ہے یوں سمجھیے کہ اپنے وقت کو برباد کرنا ہے ایسی باتوں سے
बैठ गए अब ऐसी बात से कोई फायदा नहीं, जब बैठे बैठे कभी इसकी कभी उसकी, कभी इसकी कभी उसकी। नंबर तीन, ऐसी बात जिसमें कुछ फायदा और कुछ नुकसान, फायदा भी है कुछ नुकसान, उससे तो बचना चाहिए, यही अकलमंदी है, अकलमंदी यही है। इसलिए कि अकलमंद आदमी फायदे से ज्यादा नुकसान की तरफ तवज्जो ज्यादा देता है कि इसमें मेरा नुकसान है, अगरचे थोड़ा है लेकिन नुकसान। जैसे इमाम गजाली उसकी मिसाल देते हैं कि किसी जगह पर कुछ रुपया कुछ पाउंड मिलने की उम्मीद हो, मगर साथ में बेइज्जती भी हो सकती हो। हमारे यहां अभी इंडिया में फ्लड आया था, तो एक बच्चा 12 13 14 साल का था, क्रिश्चियन पीपल वो खाना तकसीम कर रहे थे, और ये बच्चा, उसका माँ और बाप सब खत्म हो चुके थे, अकेला रह गया था, उसके बदन पे एक ही जोर कपड़े थे, खाना भी तीन दिन से नहीं खाया था, और उसको पता चला कि फुला जगह खाना तकसीम कर रहे, तो वो लेने के लिए गया, तो उन्होंने कहा हर एक को कि बैग उठाने से पहले बोलो कि ये हमें खाना कौन दे रहा है, जीसस, जीसस दे रहा, ईसा अलैहि सलाम दे रहे, जो अल्लाह है। तो उसने वो बैग नीचे रख दी वापस और कहा तुम्हें ये खाना मुबारक, लेकिन जबान से बोलना मेरे लिए नुकसानदेह है, मैं इसको नहीं बोलूंगा। मौलाना सज्जाद साहब ने उसको पूछा कि तेरी जरूरत, तू बच्चा है 12 साल का, भूखा है तीन दिन से, भूखा आदमी क्या नहीं करता। उसने कहा नहीं, बचपन में मैं मकतब में जाता था तो मेरे उस्ताद ने मुझे सिखाया था कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, मैं भूखा मर जाऊंगा, मैं जल जाऊंगा जी, मैं मार दिया जाऊंगा, लेकिन अल्लाह की एक होने का इनकार नहीं करूंगा, ये ईमान। तो कुछ रुपये मिलने की, कुछ पाउंड मिलने की उम्मीद तो है, खाना मिल जाए, लेकिन बेइज्जती है। तो समझदार आदमी इस बात को पसंद नहीं करता कि अपनी बेइज्जती गवारा करे। चौथी किस्म, जिस कलाम में फायदा ही फायदा, बिल्कुल नुकसान न हो, ऐसी बात को जबान से करना चाहिए। इसलिए हमेशा याद रखो, अपनी जबान से अच्छी बात बोलो, बोलो अच्छी बात, वरना खामोश रहो, खामोश रहो। ऐसी बात जिसका दुनिया में भी फायदा और आखिरत में भी फायदा है, अगर ऐसी नहीं है तो फिर खामोश। इसीलिए मौलाना सुभानुल हिंद हजरत मौलाना अहमद सईद साहब देहलवी रहमतुल्लाह ने अपनी किताब, किताब का नाम है जन्नत की जमानत, रिस्पॉन्सिबिलिटी जन्नत की, उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस नकल फरमाते हैं कि आदमी का वो मर्तबा जो खामोशी के बाइस होता है, आदमी खामोश रहे तो उसका मर्तबा वो 60 ईयर्स इबादत से बेहतर है। बयाकी की रिवायत है, आदमी खामोश ज्यादा है, समझ में आई बात, ये चीज खामोश रहना 60 ईयर्स इबादत से बेहतर है। लेकिन बाजों को तो सुकून ही नहीं आता जब तक के बरबर बरबर न करे। एक हदीस शरीफ में हजरत अबू जर गिफारी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि खामोश रहा करो, खामोश खामोश, क्यों? खामोशी से शैतान भागता है। हाँ, और दीन के काम में मदद मिलती है, दीन के काम में मदद मिलती है। एक बहुत मशहूर हदीस है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मिन हुस्न इस्लामिल मरई
तर्कहु माला यानी तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, मिश्कात शरीफ में भी है। एक मुसलमान शख्स के इस्लाम मुसलमान होने की खूबी, बड़ा अच्छा मुसलमान है, मुसलमान लेकिन अच्छा मुसलमान है, उसमें क्या खूबी है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बेफायदा बात या बेफायदा काम को छोड़ दे, जिस बात में कोई फायदा नहीं, कोई काम में फायदा नहीं, उसको छोड़ दे, इसमें बड़ी अच्छी खूबी है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने बड़ी अजीब बात बयान फरमाई है, फरमाते सबसे ज्यादा कैद करने के लायक अगर कोई चीज है, जेल में डालने के लायक अगर कोई चीज है, ज़बान है। जेल में अगर कैद करने के कोई लायक है कोई चीज तो वो क्या है? फरमाया जबान को मुंह में कैद करो, जो जी में आया बोलना ये इंसान को बर्बाद कर देता। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अच्छी बात बयान फरमाई, ला तकल्लम बी कलामी, ऐसी बात अपनी जबान से न निकालो कि तअद्दर मिनु, गदन की कल तुम्हें क्या करना पड़े, माफी मांगना, माफ करना यार मुझे भूल हो गई, बोला क्यों? कयामत में अल्लाह को भी यही कहेगा, अल्लाह माफ करना हो गया। इसीलिए शेख सादी रहमतुल्लाह ने उनकी तो फारसी की किताब हमने पढ़ी है, अरबी अव्वल में, फारसी अव्वल में, फारसी डोम में, गुलिस्तां बोस्तां करीमा ये सब हमने पढ़ी थी फारसी में, बहुत अच्छी जबान है फारसी, फारसी जबान खेले दुश्वार अस्त वलाकिन शीरीन अस्त, हम बोलते थे ऐसा कि फारसी जबान बहुत मुश्किल है लेकिन बहुत मीठी है, बहुत मीठी। अल्लाह तबारक व तआला ने शेख शादी रहमतुल्लाह अलैह की जबान से हिकमत की बहुत सी कीमती कीमती अच्छी अच्छी उम्दा उम्दा बातें सब निकलवाई है, और उनकी किताब गुलिस्ता बोस्ता में इसकी मिसाल बेशुमार है, बेशुमार। हमने इसको पढ़ा था, आज से हम बोया 85 की बात कर रहे हैं, इस किताब को पढ़ा था 85 में, इस किताब को हमने पढ़ा था गुलिस्ता बोस्ता में, आज भी पढ़ाई जाती है, हमारे उस्ताद तो इंतकाल कर गए, बहुत अच्छा पढ़ाते थे वो, 20-30 साल से एक ही किताब पढ़ाते थे, इतना तजर्बा था उनको, और इस किताब की इबारत मैं ही पढ़ता था सारी क्लास में, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अभी तक याद है, वो मुझे कहते थे, अजीब अजीब बात। शेख सादी का जमाना, ये शेख सादी का जो है 7वीं सेंचुरी का, 7 सेंचुरी में इनका इंतकाल हुआ। शेख सादी को अंग्रेज ने भी कैद किया था, यानी ये तो चलता ही रहता है, छोड़ते नहीं किसी को, शेख सादी को भी कैद कर दिया। गुलिस्ता के बारे में अंग्रेज लोग क्या कहते हैं, वो किताब जो हम पढ़ते थे, अंग्रेज लोग क्या कहते हैं, ये किसी एक शख्स की तहरीर मालूम नहीं होती बल्कि कमेटी की तहरीर है, हालांकि अकेले ने लिखी इन्होंने, ऐसा लगता है बहुत सारे लोगों ने मिलकर ये किताब लिखी है, ये किताब पढ़ाई जाती है हमारे अंदर से, और इतनी तजुर्बा की बातें उसमें लिखी है, बहुत सारे ऐसा लगता है कहां कहां से ले आए हैं। मौलाना अनवर शाह साहब कश्मीरी फरमाते थे, अल्लामा अनवर शाह साहब, अगर कोई किताब दुनिया से यानी लाइब्रेरी जल जाए, मिसाल दूंगी, जल जाए खत्म हो जाए, मैं सब किताब को दोबारा लिख सकता हूं, इतनी अल्लाह पाक ने उनको मेमोरी दी थी अल्लामा अनवर शाह साहब को सब, मगर दो किताब ऐसी है जिनको मैं दोबारा नहीं लिख दो, मैं लिखने पर कादिर नहीं हूं, एक तो शेख सादी की गुलिस्ता और दूसरी हिदाया जो मदरसे में पढ़ाई जाती है, मसाइल की किताब, तो हिदाया जो है ना लिखते लिखते 14 साल लगे, 14 ईयर्स में इन्होंने ये किताब लिखी, 4 जिल्दों में है, पढ़ाई जाती है मदरसे में, हम सब पढ़ते, आलिम नहीं बनता जब तक तो हिदाया नहीं पढ़ते, मसाइल की सबसे बड़ी किताब, और 13-14 साल तक मुसलसल रोजे रखे, कोई एक दिन भी सिवाय ईद के ऐसे दिन नहीं गुजरा कि जिसमें उन्होंने रोजा न रखा हो,
रोजे के साथ ये किताब लिखी है इन्होंने। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि 13-14 साल तक उनकी बीवी को भी पता नहीं कि मेरे शोहर रोजा रखते हैं। खाना दोपहर में देती थी, यानी खादिमा के जरिए से भेजते थे, वो रख लेते थे, फिर चुपचाप से किसी गरीब बाहर ले आते थे, किसी को नहीं बताया। बहुत बड़े फकीर थे इन्होंने। अल्लामा नूर शाह साहब कहते हैं, बंदे ने ये दोनों किताब पढ़ी है, हाँ अजीब किताब है दोनों। तो शेख सादी रहमतुल्लाह ने एक जगह लिखते हैं गुलिस्तान में कि पहाड़ों ने सुकून से काम लिया तो अल्लाह ताला ने उन्हें जमीन से बुलंदी अता फरमाई, यानी पहाड़ बुलंद होते, सुकून से काम लिया। इसी तरह तू भी खामोश रहे, अल्लाह तुझे भी सर बुलंदी अता करेगा, बक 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 मत कर। ये कहना चाहता है शेख सादी। कैसे अच्छी बात है कि पहाड़ों ने खामोशी किया, कि पहाड़ कभी देखा चुप, अल्लाह पाक ने उसको जमीन से ऊपर। इसी तरह तू भी खामोश है, अल्लाह तुझे पहाड़ से भी ज्यादा मजबूत और ऊपर करेगा। आगे कहा, इल्म के समंदर तो अपनी जबान को काबू में रख, गोया बेजबान बन जा, गोया तेरी जबान ही नहीं तो कयामत के दिन तुझे हिसाब किताब देना नहीं पड़ेगा। इसलिए कि अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जबान खींची, ऐसी ऐसी खींची और कहा, तू ही है जो जहन्नम में ले जाएगी, खींच कर कहा। क्या कह रहे हैं, फरमाया इल्म के समंदर अगर चाहता है तो अपनी जबान को काबू में रख और गोया के बेजबान बन जा तो कयामत के दिन तुझे कोई हिसाब किताब देना नहीं पड़ेगा। ये सीप जो होती है ना, सीप समंदर के किनारे जब मुंह खोलती है तो उसमें बारिश का एक कतरा चला जाए तो वो सीप क्या हो जाती है, बंद हो जाती है, कौड़ी जिसको बोलते हैं, वो बंद हो जाती है तो उसमें क्या पैदा होते हैं, मोती निकलते हैं। जब ये जबान बंद कर देती है तो अल्लाह उससे मोती निकालते हैं। फरमाया जैसी बात हो तो मुंह खोल वरना खामोश रह, अल्लाह तुझे भी मोती से ज्यादा कीमती बना देगा। ये बात बहुत जरूरी है। आदमी जितना ज्यादा बोलता है इतना ही ज्यादा परेशान होता है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाकिया लिखा है गुलिस्तां में, उज़्ज़ुद्दीन दहलमी, उज़्ज़ुद्दौला दहलमी जो है उसका लड़का बहुत बीमार था, उसे देखकर बाप को चैन नहीं आता था, मेरा लड़का बीमार हो गया, ठीक नहीं हो रहा है। किसी बुजुर्ग ने उससे कहा कि लड़के की तंदुरुस्ती चाहते हो, सेहत चाहते हो, इफ यू वांट दैट ही गेट बेटर, तो जो घर में तूने परिंदा केज के अंदर में कैद रखा है उसको छोड़ दे। घर में जो परिंदा तुमने कैद किया है केज के अंदर में उसको छोड़ दे, लड़का ठीक हो जाएगा। ये अबू दौला को उस बुजुर्ग ने कहा, शेख सादी ने वाक्य को लिखा है पुलिस, उसने सारे पिंजरे खोल दिए, एक परिंदा नहीं बहुत सारे परिंदे थे, वो सारे परिंदे फौरन ही उड़ गए, निकल गए, आजाद हो गए, लेकिन एक खुशनवा बुलबुल परिंदा वो अपने पिंजरे में बैठा रहा, वो नहीं गया। अब ये पिंजरा तो वो लटकाया था, दरख्तों पर सारे पिंजरे लटकाए होते हैं, जैसे आप कहीं चले जाओ जू में तो पिंजरे लटकाते होते हैं, तो ये पिंजरा बाग के मेहराब में लटका हुआ था क्योंकि उसे छोड़ा नहीं था, खोला हुआ नहीं था। लड़का सुबह अर्ली मॉर्निंग बाग के अंदर में गया जरा घूमने के लिए, बीमार था,
उस अपने बाप की जो बाग था ना उसमें घूमने के लिए। सो देखा सारे परिंदे चले गए, एक बुलबुल बाकी है, एक परिंदा बाकी है। तो बच्चा उस बुलबुल से कहता है, तू कितना खूबसूरत है, अगर तू खूबसूरत न होता तो तुझे भी आजादी मिल जाती, लेकिन तू खूबसूरत है, बस तेरी खुश आवाजी और खुश बयानी ने तुझको कैद कर रखा है। मैं क्या कह रहा हूं समझा रहा है? तू बहुत अच्छा बोलता है। शादी इस वाक्य में क्या नसीहत करना चाहते हैं? जो बात न कही जाए उस पर कोई गिरफ्त पकड़ नहीं करता। जो बात न कही जाए, मैं अगर कोई बात ना बोलूं तो कोई मुझे क्या पकड़ करने वाला? अगर मैं कोई बयान दे दूं बीबीसी को, वहां के पकड़ेंगे ना मुझे। कोई बयान किसी को भी दे दूं, बात बोल दिया खत्म, वो तो चली गई। तो जो बात कह दी जाए उस पर हाई कोई आदमी दलील मांगता है, तुमने ऐसा कहा था, देखो ये तुम्हारा रिकॉर्डिंग है। तो जैसे वो परिंदा अपनी जबान की वजह से कैद हो गया, तुम भी बेकार बातों से बचो, वरना आखिरत में जेल में रख दिए जाओगे, जहन्नम में रख दिए जाओगे। दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली गुजरे हैं। ये खास इसलिए मैं बतला रहा हूं कि हम अपनी जबान को कैसे समझें। ज्यादातर गुना जबान से होते हैं, ज्यादातर गुना हाथ से पैर से बहुत कम होता है, लेकिन जबान से। दाऊद ताई रहमतुल्लाह अलैह ने अपने एक मुरीद की इसलाह की। हजरत शेख सादी की बातें आपको सुना रहा था, एक अजीब वाक्य शेख सादी ने यह भी लिखा है, आज तो गुलिस्ता ही सामने आ रही है, बचपन का जमाना याद आ रहा है। हमारे उस्ताद थे जिनको गुलिस्ता बहुत याद थी, मुंह पे याद थी, बहुत सालों से पढ़ाई, बाद में जब बुढ़ापा आया तो उनको ये ग्लास लग गया, कांच लगा तो कट गया हाथ, तो सारा खून निकल गया, बहुत खून। मौलाना अहमद गोरा साहब रामदेर में रहते थे, तो इतना खून निकला, अब खून देवे कौन? तो मदरसे के एक तालिब इल्म ने खून दिया उनको, दो तीन बोतल भर कर दिया। और तालिब इल्म भी माशाल्लाह बड़ा हट्टा कट्टा था, लेकिन पढ़ने में बहुत गबी था, पढ़ने में जीरो था, लेकिन माशाल्लाह था, उस खिदमत में बहुत आगे था। तो उस्ताद जी से कहा, मेरा खून देता हूं। कहा दे दो। खून तो चढ़ गया, लेकिन उस तालिब इल्म की गबी और कमजोर दिमाग होने की वजह से उस्ताद जी के खून और दिमाग पर ऐसा असर हुआ कि उस्ताद भी कमजोर हो गए दिमागी अतबार से। वरना हमने पढ़ा है, भाई ने पढ़ा, हजारों लोगों ने पढ़ा है, शेख साहब ने उन्हीं से पढ़ा है, तो शेख साहब के जो उस्ताद है वो मेरे उस्ताद है, हमने वही पढ़ा रहने। सारे बेचारे दुनिया से चले गए, बहुत अच्छे उस्ताद थे, बहुत अच्छे सबक पढ़ा देते थे। पढ़ाने के बाद जेब के अंदर में कुछ स्वीट या कुछ चने दाने लेकर आते थे और ऐसे डालते थे, बादाम ऐसा डालते थे, तो हम लोग दौड़ते थे, छीना छपती, ए देखो देखो देखो, ऐसा हंसते भी थे वो, ऐसा डाल कभी इधर डाला कभी इधर डाला। वो जैसे है ना निकाह के बाद वो डाल देते हैं ना, क्या डाल देते हैं अपने, वो छुहारे डाल देते हैं ना, ऐसे ही माशाल्लाह डाल दिया जाता है, तो ऐसे ही डालते थे वो, याद है अभी तक हमें उस्ताद जी का। सो शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह एक वाक्य है, एक शख्स हजरत दाऊद ताई से कहने लगा, मैंने फुला सूफी साहब को रास्ते में नशे की हालत में शराब पीकर पड़ा हुआ देखा, मस्त, और उसके कपड़े पर भी उल्टी हुई है, कै हुई है, और उसकी पगड़ी भी कैसे पड़ी हुई है, उसकी पगड़ी पर भी उसने शराब पीकर वोमिट की होगी, तो वो उसकी पगड़ी भी बिगड़ चुकी है, उसके कपड़े भी, और कुत्ते उसे चाट रहे हैं। कुत्ते क्या है, वो बेचारा मस्त है बेहोशी में, और कुत्ते उसकी वोमिट क्या कर रहे हैं, चाट। हजरत दाऊद ताई ने ये बात सुनी तो ना गवारी, यानी बहुत गुस्से में आ गए, कुछ देर खामोश रहे, फिर गुस्से से उस कहने वाले से कहा, ऐसे वक्त में
कोई शफीक दोस्त ही काम आ सकता है, जाओ उसे वहां से उठा ले आओ, जाओ उस सूफी साहब को वहां से उठा कर ले आओ। अब सूफी साहब के लिए उठा को लाना, अब जिसने बात कही वो तो फंस गया, जो बोला ना वो तो फंस गया, उसको तो उठा के लाना है, और वो भी वोमिट से भरा हुआ। तो न जाए रपतन न पाए मानदन, फारसी में शेख सानी कह रहे हैं, न जाने का न उठाने का, दोनों मसले। तो हजरत की नाफरमानी करे तो भी प्रॉब्लम है कि मेरी जो गोया के निस्बत खिलाफत ले लेंगे, सलब कर लेंगे, और अपने शेख की बात और हुक्म माने तो शहर में क्या कह रहे हैं, बुरी शोहरत का खतरा था कि लोग क्या कहेंगे, ये सूफी साहब को गंदी हालत में उठा के ले जा रहा है, इसको कह रहे न जाए रपतन न पाए मानदन, इधर भी न माने तो भी मुश्किल, लावे तो भी मुश्किल, क्या। अब अपने भाई की गीबत करके फंस गया, अपने भाई की गीबत करके काफी सोच के बाद उसने सूफी साहब को उठाकर लाने का फैसला कर लिया, चलो कुछ शेख साहब की बात मान करके मैं सूफी साहब को उठाकर ले आया। अब कमर पर कस के सूफी साहब को उठाकर ले आया, अब लोगों ने ताना देना शुरू किया, कोई कहता है इस फकीर को देखो कैसा तकवा, कैसी परहेजगारी, कोई कहता है देखो शराब के ऐसी मस्त आदमी को अपनी गुदरी में रहन रखकर, यानी ऐसा लगता है ये भी शराब पी रहा है और शराबी को उठा के जा रहा है, दोनों पागल है। तो जाहिर बात है ना, वो शराबी को उठा के जाएगा तो ऐसे नहीं देखते रास्ते में दो तीन शराबी चलते हैं तो एक दूसरे इसको पकड़ता है, वो उसको पकड़ता है, फिर वो उसको पकड़ता है, ऐसा ही होता है ना। तो ये दोनों भाई, दोनों शराबी देखो कैसे है, लोगों ने बड़े ताने दिए। अब ये उठाने वाला दिल दिल में कह रहा था गर्दन पर जालिम की तलवार चल जाती तो वो बेहतर था, गर्दन पर कोई जालिम मुझे मार देता तो ये मेरे लिए बेहतर था इस बदनामी से। अब वो गरीब वो आदमी सारा दिन तो उसे शहर में संभालते फिरता रहा, और रात हुई तो फिर चुपचाप से वहां छोड़कर आ गया। सूफी को उठाकर चल रहा था, लाया तो नहीं, घूमता रहा, यहां छुप गया वहां छुपा, फिर रात को वही उठाकर रख दिया जहां से उठा के लाया था। तो जो बदनामी उसकी वजह से सारी रात उसको नींद भी नहीं आई, छोड़ तो दिया लेकिन नींद भी नहीं आई। दूसरे दिन हजरत दाऊद ताई ने बड़े हंसकर फरमाया अगर भाई की आबरू मजलिस में न गिरा तो शहर में तेरी रुसवाई न होती। एक आदमी की तूने बेइज्जती की, बात समझ आ रही है, किसी की बुराई और ऐब को लोगों के सामने जाहिर मत करो। मेरा नबी क्या कह रहा है, अगरचे तुम घर में छुपे हुए हो अल्लाह तुम्हें घर में भी जलील कर सकता है। किसी की लड़की भाग गई, किसी का लड़का भाग गया, किसी के औलाद में कुछ गड़बड़ हो गई तो हम बड़े खुश होते हैं, बड़े खुश होते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि दुआएं दिल दिल में करनी चाहिए, लोगों के सामने खुशियों से बात नहीं करनी चाहिए। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। तो शेख सादी तो बड़े अजीब थे, ये बगदाद में पढ़ रहे थे, मदरसे में पढ़ रहे थे, और कहते हैं यहां मुझे तो पैसे भी मिलते थे मदरसे में बादशाह की तरफ से, और कोई काम नहीं था, पढ़ता था पढ़ाता था। एक दिन मैंने उस्ताद से शिकायत की कि फुला तालिबे इल्म मुझसे हसद करता है, खुद ने शिकायत की, शेख शादी ने भी, कि फुला तालिबे इल्म मुझसे जेलस करता है, क्योंकि मैं जब मैं हदीस को समझता समझाता हूं तो उसके पेट में दर्द होता है, उसके पेट में दर्द होता है, यार मैं कुछ काम करूं उसके पेट में दर्द होता है, कहते हैं ना। उस्ताद ने यह बात सुनकर नागवारी का इजहार करते हुए ताज्जुब से कहा चलो
तुझे दोस्त का हसद तो पसंद नहीं आया, मगर तुझे किसने कहा कि गीबत करना बड़ी नेकी है, तू आया मेरे सामने उसकी गीबत करने के लिए। अगर वो हसद की वजह से जहन्नम में जाएगा तो तू चुगली की वजह से जाएगा जहन्नम में। आदमी छूटने वाला नहीं है। हाँ, तो जुबान की बेहुदा बकवास है ना, बैठे बैठे करते रहते हैं, उससे अपने आप को बचाओ। कुछ नहीं तो तस्बीह लेकर अल्लाह अल्लाह करो, नहीं तो घर पे जाके सो जाओ। बकवास है ऐसी बात जिससे फायदा ही नुकसान ही नुकसान। इसीलिए हजरत लुकमान अलैहि सलातु सलाम का नाम तो कुरान में है, सूरत लुकमान अल्लाह पाक ने उतारी है, कुरान करीम में मुस्तकिल सूरत है। लुकमान अलैहि सलाम की चंद बातें अल्लाह ने नकल की है। हमारे हजरत पीरो मुर्शिद मौलाना हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखा है, दुनिया की हकीकत किताब है, बहुत अच्छी किताब है। हजरत लुकमान अलैहि सलाम हजरत अय्यूब अलैहि सलाम के नेफ्यू थे, अय्यूब अलैहि सलाम के नेफ्यू थे लुकमान अलैहि सलाम, और या उनके कजन थे, खाला के बेटे जिसको कहते कजन थे। सो बहुत बड़े हकीम थे, वली थे, नबी तो नहीं थे। इन्होंने 1000 पैगंबरों की खिदमत की है, लुकमान अलैहि सलाम 1000 पैगंबरों की खिदमत की है, यानी 1000 पैगंबरों के शागिर्द बने। ये बात हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, लुकमान अलैहि सलाम न तो पैगंबर थे न तो बादशाह थे, बल्कि वो एक वली थे, एक काले गुलाम थे, हबशी गुलाम थे, और बकरियां चराते थे, बकरियां चराते। अल्लाह ताला ने उनको बहुत कबूल किया था, बहुत मकबूल, और हिकमत की इतनी बातें दे दी कि अल्लाह ने उनकी बात को कुरान में लिखा है। इससे बढ़कर क्या होगा कि अल्लाह जब किसी बंदे की बातें लिख रहा है, वलकद आतैना लुकमान अलहिकमत अनिशकुर लिल्लाह, पूरा रुकू है, क्या क्या नसीहत है। तो उनके बारे में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने एक बात नकल की है मुअत्ता मालिक में। इमाम मालिक क्या कह रहे हैं, मुझको मालूम हुआ कि लुकमान हकीम से पूछा गया, जिस मर्तबे पर हम आपको देख रहे हैं लुकमान, किस चीज ने आपको इतना बड़ा लुकमान हकीम बनाया, किस चीज। तो हजरत लुकमान हकीम ने फरमाया, जुबान की सच्चाई, सच्ची जबान, और अपने बच्चों को ये बात पहले सुनो। तीन बातें हमेशा कहो अपने बच्चों को कि कभी झूठ ना बोलो, का कुछ भी हो जाए नो कॉम्प्रोमाइज, सच बोलो, हम तुम्हें नहीं मारेंगे, हम तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, सच बोलो। उनको सच बोलने की आदत डालो, वरना एक झूठ के लिए 100 झूठ बोलने पड़ेंगे, और एक झूठ एक कबीरा गुनाह। एक झूठ आदमी बोलता है तो फरिश्ते 2 किलोमीटर दूर भाग जाते हैं, हदीस में आता है। इसलिए अपने बच्चों से कहे कुछ भी हो जाए लेकिन झूठ नहीं बोलना, सच्ची बात, सच्ची बात कहो, इसकी आदत डालो। और दूसरी, नमाज की पाबंदी करो। और तीसरी, खिदमत करने की आदत डालो, माँ की खिदमत कर, बाप की खिदमत कर, फुना काम कर, फुना काम कर, ताकि बड़े होकर अपने मेहमानों की भी खिदमत कर सकेगा। उम्र बड़ी उम्र हो जाएगी, माँ बाप की भी खिदमत करेगा, वरना फिर वो खिदमत नहीं करेगा, वो एक चमची भी उठाएगा नहीं। ये तीन चीजें उलमा ने लिखी है, अपने बच्चों को ये तीन काम जरूर सिखाओ, सच बोलो, नमाज की पाबंदी करो, और तीसरी बात, खादिम बनाओ उसको कि भाई ये भी कर। अगरचे तुम कर सकते हैं, माँ कर सकती है, बाप कर सकता है वो काम, लेकिन बच्चे को ये कर दो, ये कर दो, ये कर दो, तो उसको आहिस्ता आहिस्ता क्या पड़ जाएगी, आदत पड़ जाएगी। फिर तुम्हारे घर पर कोई उस्ताद भी आ जाए, कोई मेहमान भी आ जाए, तो फौरन वो क्या करेगा, खिदमत करेगा, फौरन चलो भाई पानी ले आओ उनके लिए, तो पानी ले आएगा, खाना ले आओ खाना ले आएगा, तो आपके लिए क्या हो जाएगी, सहूलत हो जाएगी। ये बात है सिखाने की। हाँ, वरना वो बैठा बैठा देखेगा बाप काम कर रहा है, कोई पूछता नहीं है।
ये बात। तो कहा जबान की सच्चाई ने, और जब कभी कोई अमानत थी मेरे पास मैंने उसको अदा कर दिया। और तीसरा काम, फजूल बातों में मैं कभी नहीं पड़ा, बकवास मैंने कभी नहीं किया। इन तीनों चीजों ने मुझे लुकमान हकीम बनाया है। ये बात इमाम मालिक ने मौत्ता में लिखी है। हाँ, इससे मालूम होता है कि अल्लाह ने उनको जो मकाम अता फरमाया, अमानत की अदायगी, सच बोलना और बकवास में, बस ये तीनों चीजें अगर जिंदगी में आएगी अल्लाह के यहां, क्या हो जाएगा, उसका दर्जा बहुत बड़ा हो जाएगा। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की एक रिवायत है जो मिश्कात शरीफ में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू जर, मैं तुझको दो ऐसी बातें बतलाऊं। देखो कितने अच्छे हदीस है, फरमाया या अबा जर अला अदुल्लु का, यहाँ इमाम नबी ने यह हदीस नकल की है, अला अदुल्लु का अला खसलतैनि, क्या मैं तुम्हें दो बातें न बतलाऊं, हुमा अखफुज़्ज़हर वास्कल फिल मीज़ान, कह रहे हैं जो बहुत हल्की है, वेरी इजी, उस पर अमल करना बहुत मुश्किल नहीं है, इजी है, लेकिन कयामत के दिन तराजू में बहुत भारी होगी, वेरी इजी टू प्रैक्टिस। हाँ, उस पर अमल करना बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है, लेकिन कयामत में तराजू में हैवी हो जाए, तराजू भरेगा नहीं लेकिन वो क्या कहते हैं, हैवी हो जाएगी। जैसे आपने एक मन कॉटन वुल रखा और आपने 500 ग्राम एक वो लोहा रख दिया, तो लोहा का वजन ज्यादा होगा, दब जाएगा। कह रहे हैं क्या चीज है वो, अबू जर ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, भला बताइए ना, फरमाया तूल समत व हुस्न अल खुलक, दो चीज, नंबर एक तवील खामोशी, जबान को क्या रखो, मुंह का ताला, बस जबान की खामोशी, और नंबर दो हुस्नुल खुलुक, अच्छी अखलाक। ऐसा सुबह उठाया फोन चालू हो गया, ओ इसकी ईरान की टुड़ान की सब चालू हो जाती है, एक घंटा दो घंटा पता नहीं कितने गुना कर दिए रोजाना, फोन में तो गुना होते हैं, यही तो बोल रहे, एक घंटे में हमने कितने गुना किए कबीरा गुना पता ही नहीं हमें, हम तो एक बार तोबा नहीं कर सकते, कैसे हमारे गुना माफ होंगे। फरमाया कसम है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, कसम वल्लजी नफ्सी बियदिही मा अमिलल खलाए बिमिस्लिहा, कसम उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है, अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं, इन दो आदतों से बेहतर मखलूक के लिए कोई अच्छा काम नहीं, खामोशी और अच्छे अखलाक, दो चीज। हाँ, अच्छे अखलाक वाला भी लोग याद करते रहते, चलो बहुत अच्छा आदमी था, बहुत अच्छा आदमी था, दुनिया से चला भी उसको लोग याद ही करते रहते, बड़ा अच्छा आदमी था, बहुत अच्छा था जी। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन सबसे ज्यादा अजीज और महबूब और मुझसे करीब वो लोग होंगे, सबसे ज्यादा मुझसे करीब कौन लोग होंगे, जो तुम में सबसे ज्यादा अच्छी अखलाक वाले हैं। और इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला की हदीस, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह के जिक्र के सिवा किसी कलाम की कसरत न करो, क्यों, अगर तुम अल्लाह के जिक्र के अलावा दुनिया की बात कसरत से करोगे तो दिल तुम्हारा सख्त हो जाएगा, हार्ड हार्टेड हो जाएगा, दिल सख्त हो जाएगा, और अल्लाह से ज्यादा दूर वो है जो सख्त दिल वाला है, कोई दूर है। इसलिए क्या कह रहे हैं, जुर्म हो सगीर व जुर्म हो कबीर, है तो छोटी साइज की जबान, जुर्म हो सगीर, छोटी बर्ड की तरह, लेकिन जुर्म हो कबीर, बड़े बड़े गुनाह करती है ये। हदीस में आता है सुबह में ये सारे आंख कान वगैरह सब उसको कह रहे हैं, अल्लाह के नबी फरमा रहे खामोश रहना, वरना तू बोल के अंदर भागेगी, डंडे हमें पड़ेंगे। समझ में आई बात, ये चीज है। सो जबान की आफतें बहुत है, अल्लाह तबारक व तआला हमारी हिफाजत फरमाए। ये दूसरी नसीहत है,
दूसरी नसीहत है, आखिरी बात, हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम की बात चल रही थी, दुनिया आखिरत की इज्जत चाहते हो तो जबान की हिफाजत करो, बस ये खुलासा है। लुकमान अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं, दुनिया आखिरत की भलाई और इज्जत चाहते हो तो जबान की हिफाजत करो। लुकमान अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने कहा, क्या तू बनी हसहास का गुलाम नहीं है? कहा, मैं गुलाम। उसने कहा, तू बकरियां चराता है? हाँ। अब फरमाया, हाँ। फिर उसने कहा, अच्छा तू काला नहीं है? फरमाया, हाँ मैं हूं। अब शीर, लेकिन क्या पूछना क्या चाहते हो, बोलो ना, बोल क्या पूछना चाहता है? उसने कहा, भी तेरे पास ऐसी कौन सी बात है कि तेरी मजलिस में लोग बहुत आते हैं, यानी तेरी बात लोगों को पसंद बहुत है, ऐसी कौन सी बात है कि लोग तेरे पास पूछ पर आते ही रहते हैं, भाई बताओ भाई बताओ, तेरी बात सुनने के लोगों को शौक ज्यादा है, क्या बात है, यानी मकबूलियत का राज क्या है? वो कहते हैं, बूढ़ा साहब बहुत माशाल्लाह मजबूती से 90 ईयर्स की उम्र हो गई अभी तक चल रहे हो, राज क्या है? तो मैं पूछ, राज क्या है शेख हकीम साहब का, ये राज क्या है कि लोग आपकी तरफ से ज्यादा? तो लुकमान ने क्या जवाब दिया, फरमाया, सुनो जो बातें मैं तुम्हें कहता हूं अगर तुम उस पर अमल करोगे तो तुम भी मेरे जैसे हो जाओगे कि लोग तुम्हारे पास आएंगे। देखा, नंबर एक, आंखें हराम चीजों से बंद कर लो, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए और अल्लाह में तौफीक अता फरमाए, जुबान बेहुदा बातों से बंद कर दो और माल हराम खाने से बचो, हराम माल खाने से बचो और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करो और जबान से सच बोला करो, वादा पूरा करो, मेहमान की इज्जत करो, पड़ोसी का ख्याल रखो, इन तमाम आदों को देखेंगे तो अल्लाह तुम्हें ऐसी इज्जत देगा कि लोग तुम्हारे पीछे पीछे दौड़ेंगे, नेक से नेकी बद से बदी, जी तरफ में जो होगा तब के वही, तरफ में वही होगा जो होगा वही निकलेगा, अल्लाह ताला इन सिफात को हमारे अंदर पैदा करता है। सो आज का हमारी दूसरी नसीहत हो गई, अब तीसरी नसीहत बाकी है इंशाल्लाह, वो आइंदा जिंदगी बाकी रही तो इसको हम बयान करेंगे, वो अजमाउल अयासु मिम्मा फी आइदिन नास, उसको हम बयान करेंगे कि दूसरे लोगों के पास जो कुछ है उससे अपने दिल को पक्के तौर पर मायूस कर लो, ये दुकान जो इसकी है मैं क्यों उससे खुश हूँ, यानी मेरी तो है नहीं। सो दूसरे लोगों के पास जो है उससे अपने आप को, अपने दिल को पक्के तौर पर मायूस कर लो, लोगों के हाथ में जो कुछ भी उस पर उम्मीद मत लगाओ, अल्लाह से मांगो, यूं कहना चाहता हूं, नई बात इंशाल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी नसीहत इंशाल्लाह बयान करेंगे, अल्लाह पाक हम सब को अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहु सल्ली अला या रब्बी लकल हमदु कमा यनबगी लिजलाल वजहिक वली अज़ीम सुल्तानिक या अरहमर राहिमीन या अकरमुल अकरमीन या ज़िल जलाल वल इकराम या हन्नान या मन्नान या दय्यान या सुल्तान या क़दीमुल एहसान। अल्लाह हमारे इस मजमे को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे इस मजमे को कबूल फरमाए, अल्लाह हमारे इस मजमे को कबूल फरमाएमीन। ए अल्लाह, दूर दूर से हम आए हैं, अल्लाह हमारा सुनना बैठना कबूल फरमा, हमारा चलना आना बैठना सुनना सब कबूल फरमा, हमारी नजात का जरिया बना, मगफिरत का जरिया बना, रहमत का जरिया बना, हमारी परेशानी को दूर फरमा, हमारी मुश्किलों को आसान फरमा, हमारी बीमारियों को दूर फरमा, अल्लाह हमारे घरों में सुकून नसीब फरमा। कितनी माएँ और बहनें ऐसी बैठी है इस बयान में, परेशान हैं, कोई अपनी औलाद से, कोई अपने घरों के हालात से, कोई किससे, कोई किससे, अल्लाह तू सब कुछ जानता है, इस दर्स की बरकत से ऐ अल्लाहुल आलमीन, तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों की बरकत से अल्लाह हमारी सारी परेशानियाँ दूर फरमाना। ऐ अल्लाह, अलिफ से लेकर या तक जितनी परेशानियां हैं अल्लाह तो उसको दूर फरमा दे, अल्लाह तो हमसे राजी हो जाए, हमें अपना बना ले, हमें अपना बना ले, अल्लाह अल्लाह पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा, पूरी उम्मत के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, अल्लाह फलस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, अल्लाह फलस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह, बच्चे बूढ़े औरतें बेकसूर, इलाहुल आलमीन मारे जा रहे हजारों की तादाद,
घर से बेघर है, खाना पानी नहीं, बच्चे भूखे, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, दुनिया में कोई खिलाने वाला नहीं सिवाय तेरी जात के, लोग खाना बंद कर दे लेकिन तेरे सिवा कोई नहीं जो खाना दे दे, अल्लाह आसानियां फरमा दे, तेरे दरबार से कोई मदद भेज दे, तेरे दरबार से कोई मदद भेज दे, मजलूमों की आहों को सुन ले अल्लाह, इन मजलूमों की आहों को सुन ले अल्लाह, जहां हजारों और लाखों अंबिया अलैहिस्सलाम की कब्रें हैं, जहां 5,000 से ज्यादा सहाबा की कब्रें हैं अल्लाह, जहां अंबिया और सालिहीन की कब्रें हैं अल्लाह, इस बैत मक़दिस अल्लाह, इस मुबारक जगह की और वहां के रहने वालों की जो अपनी जान दे रहे हैं अल्लाह तेरे घर के लिए, अल्लाह इनकी जान की ईमान की आबरू की इज्जत की हिफाजत कर, अल्लाह हम क्या कर सकते, तेरे सामने दुआ ही कर सकते, अल्लाह हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, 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 हजारों बच्चों को, हजारों औरतों को, प्रेग्नेंट औरतों को, हजारों बूढ़ी औरतों को, बूढ़ों को अल्लाह खत्म कर दिया, अल्लाह तू मदद फरमा, अल्लाह तू मदद फरमा, इन तुम सलमान है इनके पास कुछ नहीं, अपने खाने के फापे है, सामान कहाँ होगा, अल्लाह घर से बेघर हो, अल्लाह ने मदद फरमा, हमारा तो तू ही है अल्लाह, ये लोग कहते हैं कहाँ है तुम्हारा अल्लाह, कहाँ है तुम्हारा अल्लाह, अल्लाह तेरे घर में बैठ कर हम मांग रहे हैं, अल्लाह तू हर जगह है, तू हर जगह है, तू देख रहा है, और तू मजलूम की आहों को सुनता है, तू मजलूम की आहों को सुनता है, अल्लाह मदद फरमा, गैर से नुसरत फरमा, हम दुआएं करते हैं, अल्लाह सारी दुनिया दुआ करती है, अल्लाह मजलूम की मदद फरमा, मजलूम की मदद फरमा, जालिमों को खत्म फरमा, जालिमों को खत्म फरमा, अल्लाह ऊपर से नीचे से हवा में चलते फिरते जाके अल्लाह खत्म फरमा, अल्लाह अल्लाह सारी दुनिया के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, अल्लाह अफगानिस्तान में जलजला आया, कई हजार लोग घर से बेघर हो गए, अल्लाह अल्लाह कई हजार का इंतकाल हो गया, अल्लाह इनकी मदद फरमा, इनकी मदद फरमा, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, हमारे मुल्क में और जहाँ जहाँ, शाम इराक में, यमन में मुसलमान परेशान है, अल्लाह इनकी परेशानी को दूर फरमा, अल्लाह बदर में तूने नुसरत भेजी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए फरिश्तों के जरिए, अल्लाह ये भी तेरे नबी की उम्मत है, नुसरत फरमा दे, अल्लाह की नुसरत फरमा दे, अल्लाह की मदद फरमा, अल्लाह तो गैब से नुसरत फरमा, अल्लाह तेरे सिवा कोई नहीं, अल्लाह तेरे सिवा कोई नहीं, अल्लाह अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फी नुहूरिह ونعوذ بك من شرور يشملوه خطب الله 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 ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنے فضل سے قبول فرما یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین ہم سب کو ہدایت والے راستے پر چلا دے توبہ کرنے والوں میں سے بنا دے استغفار کرنے والوں میں سے بنا دے نیک اور صالحین میں سے بنا دے تیری مدد نہیں آتی جب تک تیری طرف لوگ متوجہ نہیں ہوتے جب تک تیری طرف لوگ توبہ نہیں کرتے اللہ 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 لوگوں کو تیری طرف متوجہ فرما اور تیری غیب سے نصرت فرما غیب سے نصرت فرما اللہ جب تک باقی رکھے ایمان پر قائم اور جب موت آئے ایمان پر موت دینا اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا ہماری اولادوں کو نیک بنا قیامت تک ہماری نسلوں میں علماء صلحاء اولیاء کرام پیدا فرما ہماری نسلوں کو ہم سے لے کر قیامت تک کفر سے شرک سے بدعات اور کبائر سے حفاظت کر لینا فتنوں سے بچا لینا فتنوں سے بچا لینا اللہ جہاں جس کی جس قسم کی ضرورت اللہ تو پوری فرما اللہ اپنے فضل و کرم سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو ہمارے اس رونے کو تو قبول فرمانے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد وآلہ وسلم